ये छांव दिख रहा है। ये पेड़ है तो मैं यहाँ पर बैठा हूँ। अगर ये पेड़ नहीं होता तो मैं यहाँ पर नहीं बैठा होता। इतना धूप है, मैं क्या ही बताऊँ। ये पेड़ पौधे हमें धूप से बचाते हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, और लोग ये पेड़ पौधे काटना चाहते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि नेचर को बर्बाद करके ये कौन सा विकास करेंगे। ये देखिए काजू का पेड़। मैं तो भैया जंगली आदिवासी बच्चा हूँ। बचपन से पेड़ों के बीच जिंदगी गुजारा हूँ।